हमारे योजो साहब जो हैं बड़े गंदे गंदे हो रहे हैं, मगर सर्दी है भाई, नहला नहीं सकते हैं भाई। योजो क्या बोलते हो, नहला दिया जाए तुम्हें? मगर सर्दी है, मुझे डर लग रहा है कि तुम्हें सर्दी वगैरह ना लग जाए, मगर इसको लगेगी तो नहीं यार। ये इतनी हार्ड जो इसका पीछे का बैक है, और उसके बाद मेरे ख्याल में तो इसको सर्दी नहीं लगती होगी। भाई बेचारा ये पता नहीं कैसे बाहर आ गया, इसकी दुम वगैरह भी बहुत ज़्यादा ख़राब हुई है भाई। अरे अरे रुक जाओ रुक जाओ, अरे इसकी गर्दन कहाँ गई भाई? ओए ये क्या चीज़ है भाई? अरे नज़र ही नहीं आ रहा है तो। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, आप माशाल्लाह लाजमी बोलना है भाई कमेंट में। चलो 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 चलो, माशाल्लाह से भाई पूरी टेल ही आ गई है तकरीबन का। अब डांस करके दिखा दो बस तुम आज। चलो भागो। अस्सलाम दोस्तों, मैं आपको वेलकम करता हूँ हमारे मिनी ज़ू में। तो अगर आपने हमारे चैनल तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को दबा दें। तो भाई कल एक चीज़ हम लोगों ने रेस्क्यू करी है। पापा से पूछते हैं क्या करा भाई? हाँ भाई, वो क्या रेस्क्यू करा है? हाँ दिखाओ व्यूवर्स को। और व्यूवर्स कैसे हैं आप लोग? माशाल्लाह धूप निकली हुई है, फ्लेमिंगो हमारा ये आ गया है। दोनों को भी धूप, आजकल इन लोगों को धूप लगाई जा रही है, क्योंकि मेरे ख्याल में ये लोग गर्मी में रहते हैं शायद, पता नहीं ठंड में रहते हैं, मुझे इसका नहीं पता। ठंड का जानवर है, पानी में रहने वाला है। इनको सर्दी लग रही है यार, पता नहीं क्या चक्कर है। वही खैर, इनको जो है ना मेरे ख्याल में थोड़ी थोड़ी सर्दी लग रही है, तो इसलिए हमने अब इनको रोज़ धूप में निकालते हैं। तो जब हम लोग आते हैं ना, थोड़े थोड़े ये फूले हुए होते हैं इनके जो पर है ना, तो इससे पता चलता है कि इनको थोड़ी ठंड लग रही है। तो अब इनको ये है कि हम लोग रोज़ आके धूप लगाते हैं, ताकि इनकी जो है सर्दी वगैरह ख़त्म हो, मतलब सर्दी जो लगती है ख़त्म हो, गर्मी में हो। और हमने मतलब पापा और मैंने एक चीज़ अपने कल रेस्क्यू करी कि हमें पड़ोसी हैं हमारे, उन्होंने कॉल करी भाई कि मेरे घर में कोई बड़ा परिंदा आया हुआ, कि आके देखो कौन सा परिंदा। तो खैर मैंने जाके परिंदा देखा, तो वो परिंदा था कोयल का एक बच्चा था। ये रहा, मैं दिखाता हूँ। ये देखें भाई, ये कोयल का बच्चा है, लेकिन ये बच्चा भी नहीं है, बड़ा ही बोलेंगे। इसकी जो है ना टांग में कोई मसला है, मेरे ख्याल में चल नहीं पाती है या उड़ नहीं सकती, क्या मसला है। तो फिर उन्होंने बोला भाई ये हमारी गैरली में बैठा हुआ, तो भाई इनको सिर्फ दुम नज़र आ रही थी। उन्होंने बोला पता नहीं कौन सा परिंदा। खैर मैंने जाके देखा तो भाई मुझे भी दुम ही नज़र आ रही थी, लेकिन फिर जब पकड़ा तो पता चला कि कोयल है। खैर फिर मैं इसको लेके अपने सेटअप पर आ गया। कल इसको खाना वाना दिया, दवाई वगैरह तो इसके हमने कोई नहीं लगाई टांग पे। कोई समझ नहीं आ रहा कि टांग में मसला है या पर में मसला है, क्योंकि ये मेरे ख्याल में तो पाँव में मसला लग रहा है मुझे ना। खैर अभी इसको देखते हैं, रखेंगे वहाँ पर 3-4 दिन, जब भी जितना दिन रह सकती है रहे, इसकी हम ट्रीटमेंट करेंगे पूरी। फिर उसके बाद भले ये उड़ना चाहे उड़ जाए, हमारे पर रहना चाहे हमारे पर रह ले। कलर बहुत प्यारा है इसका, देखने में ऐसा लग रहा है कि कोई जो है ना शिकरा वगैरह होता है ना, उस टाइप पे। हम लोग पहले फैल्कन लाए थे, देखा हुआ। कलर बहुत प्यारा है इसका। अब समझ नहीं आ रहा इसमें क्या मसला हुआ हुआ बेचारी का, पाँव में मसला है या क्या मसला है इसके साथ। खैर अभी इसको रेस्क्यू कर लिया है, अब इसकी भाई पूरी ट्रीटमेंट करनी है बाकायदा, जैसे होती है हर परिंदे की। हम लोग अक्सर करते हैं, अक्सर आपने देखा होगा हम लोग जानवर रेस्क्यू करते हैं। एक हमने मतलब हम पिछले काफ़ी जानवर करें, याद नहीं है इतने जानवर करें। खैर अभी इसको करना ही है, पूरी ट्रीटमेंट करनी है। इसकी टांग का जो मसला है उसको हल करना है, ताकि ये उड़ने के काबिल हो सके। और ये मतलब ये आज़ाद परिंदा है ना, एक तो भाई इसको आज़ाद ही रहना चाहिए। अक्सर आपने देखा होगा मार्केट में लोग ये बेच भी रहे होते हैं, मतलब उन्होंने टेम करी होती। तो भाई ये आज़ाद परिंदा है, इसको आज़ाद रहना चाहिए। खैर इसको जो है हम लोग अभी फ़िलहाल खाना खिलाते हैं, खाना खिला के इसकी ट्रीटमेंट वगैरह जो भी दवाई वगैरह है, मेडिसिन वो देते हैं। फिर इसके बाद इसको जितने दिन रहेगी रखेंगे, फिर रिलीज कर देंगे, है ना? ऐसी है ना? रोटी खिलाते हैं। हाँ रोटी खिलाओ। कल तो उसको हमने वो खिलाया था, अभी रोटी गीली रोटी खिला के देखो। ये देखो पाँव में इसके कोई, ये देखो। ओए होए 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 ओए होए होए होए, कैसी आवाज निकाल ली है। ओए होए होए होए, गीली करके दो, गीली करके खाएगी। खैर वैसे खाना वाना भी खिला रहे थे। अब बाकी टांग में देखो इसे क्या मसला लग रहा है, कुछ देखो पता चल रहा है? टांग टूटी हुई है, पंजे काम नहीं कर रहे हैं, क्या है ये देखो यहाँ से। तो ये वाला तो काम कर रहा है, ये वाला तो प्रॉपर काम कर रहा है पैर, ये वाला पैर प्रॉपर काम नहीं कर रहा भाई। ये देखें यहाँ पे कोई चोट वोट लगी हुई है इसके ना, क्योंकि ये उंगलियां काम ही नहीं कर रही हैं इसकी। ये मारा है। हाँ कोई चोट लगी है, पैर दबा है, क्या हुआ है? क्यों चिल्ला रही हो? क्या दर्द वर्द हो रहा है क्या? या ऐसे चिल्लाते हैं? अच्छा ये इसलिए चिल्ला रही है ताकि मुझे छोड़ दे, समझे कोई खतरनाक चीज़। मुंह भी देखें कैसा होता है, उसका मुंह कैसा है? मुंह रेड कलर, आँख भी रेड है। आँख भी देखें बिल्कुल रेड है, मुंह भी रेड है। ये देखें कलर है, कलर बहुत प्यारा है माशाल्लाह, अलग ही कलर है एकदम। इसको ना यहाँ चोट लगी है। हाँ कोई यहाँ मसला है पैर में, सिर्फ पैर है, कोई चीज़ ऐसी लगी हुई है। देखो देखो ये देखें, ये देख रहे हैं चोट नजर आ रही है, यही मसला है। अब इस पे क्या लगाया जाए? इसकी दवाई वगैरह लगाओ, दवाई लगा देंगे। दवाई लगाओ और पिलाओ भी, खिलाओ इसको भाई, ज़बरदस्ती खिलाना पड़ा भाई, खुद तो खा नहीं रही है खाना। क्या करें भाई, ज़बरदस्ती पकड़े खिलाना पड़ेगा।
क्या हुआ, काट रही है? हाँ तो अपनी सेफ्टी कर रही है, वो काट नहीं रही है, सेफ्टी करती है अपने आप को बचाने की। ज़ाहिर है एक तो डरी हुई है, उसके पैर में लगी हुई है, फिर ये आज़ाद परिंदा कभी किसी के हाथ में आया नहीं है, तो इसलिए जो है इस तरह से करता है भाई। खाना नहीं खिलाएंगे तो मर जाएगी। हाँ खाना नहीं खिलाएंगे तो बेचारी, हाँ खुद तो ये खुद काम नहीं उड़ नहीं सकती भाई। इसको जो है ना ज़बरदस्ती खुद अपने मतलब हमें खिलाना पड़ेगा खाना, वरना ये खुद खा रही होती तो फिर हम इसको छोड़ देते भाई ताकि खुद खाना खा ले, लेकिन खुद नहीं खा सकती। चलो जिसको खाना वाना खिलाते हैं फिर दवाई पिलाते हैं। हाँ भाई चलो खाना खिला दिया, खाना खिला दिया, दवाई इसको पिला देंगे अभी। चलो। ओए होए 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 ओए होए होए, गुस्सा आ रहा है, खतरनाक लग रही है भाई ये तो बहुत ही। देखें ओए होए कैसे गुस्से से देख रही है भाई। इसको जो है ना थोड़ी देर धूप भी लगाते हैं, हो सकता है धूप वूप लगे तो सेट हो। धूप में रखते हैं इसको, पिंजरे में डाल के। कौन से पिंजरे में डालूँ भाई? इस वाले में डालते हैं, उसको धूप में रखते हैं। चलो जी खैर ये पिंजरे में आ गई है, अब इसको जो है ना धूप लगाते हैं, धूप में रख के। हमने धूप में रख दिया है। यहाँ पे हमारा इसका नाम तो खैर कोई नहीं है फिलहाल, अब इसको रेस्क्यू किया तो इसका कोई नाम नहीं है ऐसा। बाकी हमारा यहाँ शहजादा आ गया, यहाँ व्हाइट डायमंड धूप लगा रहा है, यहाँ पे कैप्टन धूप लगा रहा है, क्योंकि इन सबको भाई लाइन से हमने पिंजरे में रख दिया, क्योंकि धूप जो है ना इधर ही आती है इस हिस्से में, है ना, इसके अलावा पीछे नहीं आती धूप। पीछे नहीं आती, यही आती है। हाँ धूप में फिलहाल अभी मुस्लिम इनको यहाँ पे रखना पड़ा। बाकी दोनों ये दोनों अपनी धूप लगा रहे हैं, खा रहे हैं खाना वाना खा रहे हैं ना, सेट है। हाँ खा रहे। चलो सही है यार, अभी खरगोशों को खाना डालते हैं इनका। चलो जी इन लोग को खाना डाले, मेरा खाने का टाइम सबर दे रहा हूँ। आज क्या है मिक्स, आज मिक्स सब्जी वब्जी है, क्या है आलू के छिलके हैं और क्या है, और पता नहीं डंसी में क्या है कोई चीज़ ऐसी, साग है क्या है। चलो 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 दे रहा हूँ, चलो अंदर चलो। ये लो जी खाओ भाई, मज़े करो, जितना खाना है खाओ। पता नहीं क्या चीज़ है, साग है क्या है। चलो जी तुम तीनों खाओ। चलो जी डामर आप भी खाओ। चलो जी डामर भी खा रहा है। अब डालना है जी मिल्की को, ये लो मिल्की, मिल्की खाओ, शाबाश खा रही है मिल्की भी अपना। चलो जी खैर खरगोशों को तो खाना डाल दिया उनका। बाकी हमारे योजो साहब जो हैं बड़े गंदे गंदे हो रहे हैं, मगर सर्दी है भाई नहला नहीं सकते हैं भाई। योजो क्या बोलते हो, नहला दिया जाए तुम्हें? मगर सर्दी है, मुझे डर लग रहा है कि तुम्हें सर्दी वगैरह ना लग जाए, मगर इसको लगेगी तो नहीं यार। ये इतनी हार्ड जो इसका पीछे का बैक है, और उसके बाद मेरे ख्याल में तो इसको सर्दी नहीं लगती होगी, है क्या बोलते हो? आप से पूछते हैं इसको सर्दी लगती है नहीं लगती? पता नहीं भाई सर्दी लगती है नहीं लगती। अब इसको सर्दी लगती होगी योयो को? योयो को हाँ धूप तो लगा दो इसको भी। नहीं वैसे सर्दी लगती है इसको नहीं है ना, इतना बड़ा भारी है, इतना कड़क इसका बैक है, तो मेरे ख्याल में तो सर्दी नहीं लगती होगी। खैर धूप में रख दें। चलो भाई पापा कह रहे हैं इसको भी थोड़ी देर धूप लगा दो। सारे परिंदों को जो है ना हम आहिस्ता आहिस्ता रोज जो है ना धूप लगाया करेंगे, ताकि भाई सारे परिंदे हेल्दी रहें। धूप से भी बहुत चीज़ें मिलती हैं भाई। चलो खैर तो मैं भी छोड़ देते हैं, फिर धूप में रख देते हैं। कैसे रखें भाई, इसको पिंजरे में डाल के रखना पड़ेगा। चलो इसको धूप में रखते हैं। बाकी उसके बाद हमारी ब्लैकी है, ब्लैकी को देखते हैं धूप में रखना है नहीं रखना, और कौन कौन से परिंदे हैं जिनको धूप में रखना है। चलो खैर भाई स्टप में रख देते हैं। अब अगर स्टप में रख दो, यहाँ पे धूप लगाता रहेगा भाई, थोड़ा ऐसे करके। सही है भाई। चलो इसमें रह गया, बेबी आया हुआ है। हाँ ये खाना खाने आया हुआ। चलो खाना खाओ, इसको रख दिया। बाकी ओहो ये देख रहे हैं ये क्या चीज़ है। अभी मोर होते क्या करते हैं, मोर करते हैं, डांस करते हैं। इसको देखिए तो भाई हमारे मोर होते हैं ना, अभी डांस करते हैं। खैर ये अंदर ही बैठा, आवाज नहीं निकाल रहा, अभी देख रहा है इधर। अभी नहीं निकाल रहा भाई, आज भाई मूड नहीं है इसका आवाज़ वगैरह निकालने में। चलो बाकी अभी और किसको करना भाई, हमारा यो बाहर आ गया है। एजोक तो सो रहा है, इसको सोने ही देते हैं भाई, इसको नहीं निकालते बात नहीं। सो रहा है, हिल रहा है भाई, देख के हिला। चलो चलो नहीं छेड़ो इसको। खैर एक मास्टर केज का राउंड मार लेते हैं, हो सकता है हमारे कबूतर के बच्चे निकल गए हो भाई, उनको भी नजर मार ही देते हैं। चलो जी चलो जी। हाँ भाई कैप्टन को लेते हैं भाई सबसे पहले हम। अरे कैप्टन ये क्या मजाक किया तुमने। खैर भाई हमारा ये वाला एक लड़का बाहर आया हुआ, ये कैसे बाहर आ गया है? आप कैसे बाहर आ गए भाई? हैं आपको किसने निकाला है बाहर?
भाई बेचारा ये पता नहीं कैसे बाहर आ गया, इसकी दुम वगैरह भी बहुत ज़्यादा ख़राब हुई है भाई। अरे अरे रुक जाओ। अरे इसकी गर्दन कहाँ गई भाई? ओए ये क्या चीज़ है भाई? अरे नज़र ही नहीं आ रहा है तो। अरे भाई नज़र नहीं आ रहा क्या चीज़ है? अरे कबूतर है भाई, कबूतर है, लक्का कबूतर है हमारा। चलो ओए फड्डा हो गया। ओए चलिए उतर गया। बाकी हीर रांझा बैठे हुए हैं, इनको उतारते हैं। चलो जी दोनों को खैर नीचे उतार दिया। अभी हम जाएंगे तो हम देखते हैं भाई माशाल्लाह से टेल का कलर। माशाल्लाह आप माशाल्लाह लाजमी बोलना है भाई कमेंट में। चलो माशाल्लाह से भाई पूरी टेल ही आ गई है तकरीबन। का अब डांस करके दिखा दो बस तुम आज। चलो भागो। चलो खैर तुम भी देख लिए भाई, टेल इसकी हमने देख ली है। अब देखना क्या है हमें। अरे इसका तो कलर बिल्कुल ही चेंज हो गया भाई। इनके देखते हैं बच्चा निकले नहीं निकले। अरे भाई साहब नहीं, अभी तक तो अंडे ही है भाई, मैंने अभी तक कोई बच्चे नहीं निकाले। फिर इसका मतलब इनके भी नहीं निकले होंगे, है ना भाई? तुम लोग के भी नहीं निकले ना? अरे कितने दिन हो गए भाई तुम लोग अंडों पे बैठे हुए यार, कोई बच्चे को नहीं निकाल रहा। समझते बाहर है क्या चक्कर हो गया भाई? इतने दिन हो गए लोग अंडों पे बैठे हुए। डेट मेरे को फिक्स याद नहीं है, लेकिन टाइम तो हो गया है कि बच्चे निकाल लेने चाहिए अभी तो। बाकी तुम सेट हो? हाँ ये भी सेट है भाई, ये वाला लका भी हमारा सेट है माशाल्लाह। ये लका की फीमेल है, इसको थोड़ा सा मसले मसाइल थे इसलिए मैंने अलग किया, क्योंकि इधर जो है ना ये वाले लोग मार देता। अभी इसने नई फीमेल बना ली भाई अपनी। अच्छा ये ऊपर वाली फीमेल इसी की थी, अब इसने यहाँ पे नई फीमेल बना ली अपनी। चलो कोई बात नहीं। बाकी ये बेचारा ऐसे ही घूम रहा है। ये इसकी फीमेल। हाँ इधर अभी दो पेयर है ना। हाँ अभी दो पेयर है इधर, एक वैसी बाहर आया हुआ है वो रहा, वो बाहर बैठा हुआ है, और एक ऊपर है। सही। चलो जी। ओहो सारा कचरा कर दिया तुमने। व्हाइट डायमंड, व्हाइट डायमंड किसने खोल दिया यार? सारा गंद कर रही है इधर, कचरा कर दिया उधर, सारा कचरा निकाल लिया परिंदों का। इनको क्या हुआ था? ये वहाँ क्यों आ गया? ये टब बीच में रखा हुआ था ना, उड़ के आए थे। अच्छा चलो जी। खैर यो ने बहुत धूप लगा ली है। यो काफी देर धूप लग गई बेटा आपको। अब चलें आप अपने घर आ जाओ। चलो खैर यो को बंद कर दिया, अब जोरों को निकालते हैं, क्योंकि उनको भी काफी टाइम हो गया भाई पानी में रहते हुए। वो भी निकालना पड़ेगा भाई, क्या करें। चलो खैर निकालते हैं, देखते हैं भी कहाँ है। वो इधर ही नजर आ रहे हैं मुझे। ये रे भाई दोनों मछलियाँ इधर ही घूम रही हैं, और उसके बराबर में हमारे जोरों से दोनों यहाँ बैठे हुए। पानी थोड़ा सा गंदा हुआ, पानी गंदा नहीं है, नीचे से वो नीचे काई आई हुई है। पानी तो भाई साफ सुथरा है बिल्कुल। अभी दिखाता हूँ मैं। ये देखें पानी बिल्कुल साफ है, पानी में गंदा नहीं है। पानी में देखें साफ नजर आ रहा है। ओए माशाल्लाह मोटी हो रही है भाई ये। चलो पानी कम हुआ है, खैर पानी डालना पड़ेगा। इनको भी धूप लगा देते हैं भाई। चलो जी इनको रखते हैं इसमें, और इनको भी जो है धूप लगा देते हैं। सही है, इनको भी धूप लगा दो, ताकि ये भी बेचारे काफी दिन से जो है पानी में थे, तो धूप लग जाएगी, थोड़ा सेट हो जाएंगे। चलो जी खैर कैप्टन ने खाना वाना खिला दिया है। शहजादे अब तुम्हारी बारी है भाई, तुम बाहर आ जाओ। चलो जी। आओ शहजादे आओ आओ आओ, आ जाओ। आ गया ये माशाल्लाह। सही है भाई इसकी ट्रेनिंग भी। भाई सबको खाना वाना खिला दिया, हमारे शहजादे को भी खिला दिया, कैप्टन को भी खिला दिया, दोनों खाना खिला के बंद कर दिया। और हमारी जो हमने कोयल रेस्क्यू करी है ना भाई, उसको भी खाना वगैरह खिला दिया है, उसको मेडिसिन वगैरह दे दी, ब्रूफिन दी, कि उसको बुखार वगैरह लग रहा था, पापा बोलने थोड़ा सा गर्म हो रही है, तो उसको बुखार दे दिया, और थोड़ी सर्दी भी लग रही थी, तो उसको दवाई वगैरह दे दी है। अभी वो जो है माशाल्लाह से सेट हो गए। तो फिलहाल फिर इस व्लॉग को फिर यहीं पे करेंगे एंड। मिलेंगे इंशाल्लाह आपसे कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़। मुन्ना मुन्नी आ रहे हैं भाई। अभी क्या हो गया? उछल नहीं रहे, उड़ नहीं रहे। बस मैं खाना खाने लग गया भाई। आ जाओ। खा लो रोटी खा लो।